दोस्तों, आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद नींबू निकलेगा या केक? जिनको लगता है इसके अंदर नींबू निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में एन लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर केक है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में के लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं मां के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। दोस्तों, हेतु नींबू था जिसका जवाब सही था। कमेंट कीजिए।